मोहब्बत में कई बार ऐसा वक्त आता है जब हमें ना चाहते हुए भी अपने प्यार से बिछड़ना पड़ता है ताकि वो सुकून से जी सके। कुछ ऐसा ही वक्त आया है, वो मजबूरी में कहीं और शादी करने के लिए मान गई है। ये कलाम उस आशिक के जज्बात बयान करती है जो अपनी मोहब्बत से आखिरी बार मिलने आया है और वो जानता है कि अब फिर कभी मिलना नसीब ना होगा। मत बहाओ आंसू, क्योंकि यहां आंसुओं की किसी को कोई कदर नहीं है। तुम कहती थी ना, इश्क इस दुनिया का सबसे संगीन जुर्म है। मैं मान गया हूं, तुम्हारी ही बात सही है। हमने मोहब्बत की है ऐसे जैसे कोई आजकल इबादत भी नहीं करता होगा, वरना तुम ही बताओ एक अनजान शख्स के लिए कौन है यहाँ पर जो हमारी तरह एक दूसरे की खुशी के लिए मरता होगा। मेरा सपना था कि तेरे हाथों में मेहंदी मेरे नाम की लगे, तुझे अपनी दुल्हन बनाऊं मैं, शान से तेरे घर बारात लेकर जाऊं और हमेशा के लिए तुझे अपने घर ले आऊं मैं। मगर अफसोस, तुम्हारी मजबूरियां हमारी पाक मोहब्बत पर भारी पड़ गई हैं। लगता है किसी दुश्मन की बददुआएं हमारी पाक इबादत पर एक खंजर की तरह गड़ गई हैं। तुम तोड़ नहीं सकती अपनी माँ का दिल, क्योंकि तुमने आज तक उनकी किसी भी बात को कभी ना टाला है। मैं जानता हूं इस बात को कि पिता के गुजर जाने के बाद उन्होंने बड़ी दिक्कतों के साथ तुम्हें पाला है। मैं भी किसी माँ का बेटा हूं, इसलिए माँ के दिल का हाल जानते हुए तुम्हारी बेबसी को समझता हूं। जाओ, जहां भी रहो खुश रहो और मुस्कुराती रहो। मैं दिल से बस यही दुआ करता हूं। मेरी कुछ बातें हैं, उन्हें ध्यान से सुनती जाओ। जो बातें बता रहा हूं इनका ख्याल रखना, इन्हें अपने दिल में बुनती जाओ। तुम हो बड़ी लापरवाह, सबका ख्याल रखते रखते खुद का ख्याल रखना भूल जाती हो, ना अपनी सेहत का रखती हो ख्याल, ना टाइम पे सोती हो और ना सही से खाना खाती हो। अब मैं ना रहूंगा तुम्हें बार बार प्यार से खाना खाने और ख्याल रखने के लिए कहने वाला। मैं सोच के कांप जाता हूं कि अब कैसे उतरेगा तुम्हारे गले के नीचे से कोई निवाला। मगर फिर भी तुम्हें मेरी खातिर इतना तो करना ही होगा जो किस्मत ने हमारे नसीब में लिख दिया है, वो जुर्माना तो हमें भरना ही होगा। और सुनो, तुम रोना मत, क्योंकि रोने से अक्सर तुम्हारी जुखाम से हालत खराब हो जाती है। किसी को ये सोचने का एक भी मौका ना देना कि ना जाने क्यों ये लड़की बिना बात के रोते रोते सो जाती है। देखो, चेहरा पीला पड़ रहा है तुम्हारा, तुम शहर में खून की कमी की जांच करवा लेना। और हाँ, ये चोट लगी है तुम्हारे हाथ में, इसे किसी अच्छे डॉक्टर को दिखवा लेना। अरे अरे, ये क्या, तुम्हारी आंखें तो बरसात कर रही हैं। तुम रो पड़ो, उससे पहले मेरा यहां से चले जाना सही है।
चलो अब चलता हूँ, ज्यादा वक्त खड़ा रहा तो मैं भी रो दूंगा। न जाने कैसे संभाला है मैंने खुद को, न जाने कब मैं अपना आपा खो दूंगा। उम्मीद करता हूँ कि मैं तुम्हारी यादों में हमेशा आबाद रहूंगा। तुम अपनी नई जिंदगी में खुश रहो, तुम्हें दुनिया की हर खुशी मिले, मैं रब से ये दुआ करूंगा। अलविदा। अगर आपने किसी से सच्ची मोहब्बत की है ना, तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।